आने आते हैं ना, उनको 1 चम्मच देसी घी के अंदर पहले भून लेना, और भूनने के बाद थोड़ा सा दबा के देख लेना, टूट जाएगा, वो क्रंची हो जाएगा। फिर बाद में उसी कढ़ाई में मखाने को निकाल देना ठंडे होने के लिए, फिर थोड़ा सा गुड़ डाल के आधा चम्मच देसी घी में उस गुड़ को मेल्ट कर देना, अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालना है, थोड़ा सा बिल्कुल। फिर उसके अंदर डालना है सफेद तिल, सौंफ और थोड़ा सा काला नमक, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है। उसके बाद जो मखाने हैं उसमें डाल देना, उनको अच्छे से मिला लेना। मिलाने के बाद ठंडा करने के बाद उनको अलग अलग तोड़ देना। सुबह शाम 1 गिलास दूध के साथ 4-5 मखाने दे देना, उनको इतनी आराम आएगा कि वो सोच भी नहीं